तो बाइक की स्कूटी हो चुकी है सही। ये ब्रेक में स्प्रिंग की कमी थी, मैंने दोनों में स्प्रिंग लगा दी है। और भाई के चेहरे की स्माइल देखो, और भाई पूरी तरह खुश है। और ये ब्रेक जो है अब वापस आ रहा है। और भाई अब कैसा लग रहा है आपको? बहुत बढ़िया लग रहा है। स्कूटी ठीक हो गई ना आपकी? और क्या, तो भाई के लिए स्कूटी मैंने कर दी है सही। तो भाई चलाएंगे अपनी स्कूटी और फिर मेरे को बताएंगे कि कैसी चली उनकी स्कूटी। ओके गाइस, भाई की स्माइल बहुत प्यारी है। अरे थैंक यू की क्या बात है, तो यार कोई बात नहीं।